चलिए आज मैं आपको बताऊंगा CP प्लस में हार्ड कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो ये हार्ड का कंप्लीट बॉक्स हमने ओपन कर लिया है। एक चार्जर मिला है, पावर सप्लाई है, और आपको माउस मिला है, ये सब स्क्रूज हैं। तो चलिए DVR को ओपन करते हैं। DVRs में 4 स्क्रूज लगे हुए हैं, 2 साइड्स में और 2 पीछे हैं। इनको ओपन करके बताएंगे। ये CP प्लस का है, 4 चैनल है ये। चलिए इसके स्क्रूज ओपन कर लेते हैं। तो मैं इसमें कंसिस्टेंस की 500 GB हार्ड डिस्क इंस्टॉल करूँगा, ठीक है। चलिए इसके स्क्रूज ओपन करते हैं पहले। जैसे कि आप देख सकते हैं एक पीछे स्क्रू ओपन हो गया है, ये साइड वाला है, इसको भी ओपन कर लेंगे। और ये सब ओपन होने के बाद स्लाइड कीजिए थोड़ा सा पीछे और ये निकल जाएगा सारा। ये CP प्लस का मदरबोर्ड है, ये 4 चैनल वाला। ये कंसिस्टेंसी की 500 GB की हार्ड डिस्क है। चलिए अब इसको इंस्टॉल करेंगे इसमें। ये 500 GB की हार्ड डिस्क, इसकी भी 2 साल की गारंटी है। और ये एक पावर सप्लाई है और एक जो है DVR को हार्ड डिस्क को इन करने के लिए है। चलिए आप देख लीजिए ध्यान से कैसे लगेगी ये वायर। नॉर्मली एकदम ज़्यादा पुश नहीं करना है, प्यार से लगाना एकदम, ताकि टूट ना जाए। आप लोगों ने देख लेना है, जो स्टील वाला हिस्सा है वो ऊपर की तरफ आएगा और जो प्लास्टिक वाला हिस्सा है वो नीचे चले जाएगा। ये पावर सप्लाई है हार्ड डिस्क को देने के लिए। ये एकदम बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा टेक्निकल हमें काम नहीं है, बहुत नॉर्मल सी चीज़ है ये। और हार्ड डिस्क के साथ 4 स्क्रूज होते हैं, जो हार्ड डिस्क को इसके CP जो पावर सप्लाई देने के बाद हमने इसको इसमें आराम से बैठाना है। तो चलिए मदरबोर्ड में ये वायर्स लगा लेते हैं। ब्लू वाली वायर्स, सब ऑप्शंस पहले वहीं बने होते हैं, कोई ज़्यादा ढूंढने वाली कोई मशक्क़त वाली बात नहीं है। वाइट वाली वायर वाइट में जाएगी, ब्लैक वाली ब्लैक में जाएगी पावर सप्लाई में। अब हम इस हार्ड डिस्क को 4 स्क्रूज लगाएंगे जो CP प्लस के साथ ही आते हैं। ये 4 स्क्रूज हैं जो हार्ड डिस्क को एक जगह में बनाए रखेगी। तो चलिए मैं दिखाता हूँ कहाँ लगेगी। ये इसको हम लोगों ने हाथ से पकड़ के उल्टा करना है। उल्टा करने के बाद ये पीछे वाली साइड में लगेंगे 4 स्क्रूज। ये देखिए यहाँ पर लगेंगे 4 स्क्रूज। बहुत इजी है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है कि लगेगा नहीं, बहुत इजी है। 4 स्क्रूज ही हैं, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, एकदम इजी है। और मेरी नेक्स्ट वीडियो भी आ रही है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि CP प्लस के DVR को फर्स्ट टाइम जब सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तब उसके लिए क्या करना पड़ता है, मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए 4 स्क्रूज लगा लेते हैं। 4 स्क्रूज लगा लें, ये मेरे हिसाब से बेस्ट है CP प्लस, मैं इसीलिए इसको रिकमेंड करता हूँ सबको। मोस्टली हम यही यूज़ कर रहे हैं। चलिए 4 स्क्रूज लगा दिए मैंने, इनको टाइट कर लेते एक बार। और ये टाइट कर दिए हमने। और ये देखिए टाइट होने के बाद हार्ड डिस्क अपनी जगह में बैठ गई। अब ये कहीं नहीं हिलेगी। तार को थोड़ा सा नीचे करके और दोबारा स्लाइड इन करके हम इसको बंद कर देंगे और वहीं 4 स्क्रूज लगा लेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। और भी कोई भी प्रॉब्लम की कोई समस्या के लिए मुझे आप मैसेज कर सकते हैं डायरेक्टली, मैं आपको रिप्लाई करूँगा। और भी कोई भी अगर आपको किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई। जहाँ से हमने पहले ये 4 स्क्रूज खोले थे वहीं पे सिबारा लगाने हैं, 2 साइड्स में और 2 पीछे। उसके बाद ये इजीली बंद हो जाएगा। ये देखिए हमने लगा लिए हैं यहाँ पे 4 स्क्रूज। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।